प्रोविंशियल असम्बली ऑफ सिंध की तरफ से 42 वैकेंसीज़ डिफरेंट कैटेगरीज़ की, हर तरह की एजुकेशनल डिग्रीज़ होल्डर के लिए जो है अनाउंस की गई हैं, जिसमें ग्रेजुएशन से लेकर इंटरमीडिएट, मिडिल और मैट्रिक तक के लेवल की जॉब्स अनाउंस की गई हैं। आप इसकी वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं। असिस्टेंट स्टेनोग्राफ़र, असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर और फोटोग्राफ़र, आईसीटी ऑपरेटर, लेडी सिक्योरिटी ऑफिसर, असिस्टेंट डेटा एंट्री एंड सब इंजीनियर, इलेक्ट्रीशियन, केयर टेकर, रिकॉर्ड क्लर्क, प्रूफ रीडर, सिंधी टाइपिस्ट, टेलीफोन ऑपरेटर, ख़तीब एंड इसी तरह आप इसकी वेबसाइट पे जाके सर्च करके आप सारी जॉब्स की डिटेल्स दे सकते हैं। वेबसाइट का लिंक जो है वो pts.org.pk है। और अगली वीडियो में आपको अप्लाई करने का तरीका बताऊंगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।